मुझसे अक्सर लोग पूछते हैं मैंने ड्राइंग कहाँ से सीखी, और आज मैं अपनी आर्ट के पीछे का सीक्रेट बताना चाहती हूँ। मुझे बचपन से ही ड्राइंग करना काफी पसंद था, बट अनफॉर्चुनेटली मुझे गाइड करने वाला कोई भी नहीं था, इसीलिए मैं चीजें देख देख के ड्रॉ करती। मेरे टाइम पे तो ड्राइंग की कोई वैल्यू भी नहीं करता था, बट मेरे पेरेंट्स ने मुझे हमेशा सपोर्ट किया। आज जब मैं पीछे मुड़ के देखती हूँ तो मुझे वो सारे दिन याद आते हैं। और अगर आप भी पेंट करना चाहते हैं तो याद रखिए कि पेंटिंग एक ऐसी स्किल है जो सिर्फ पढ़ने और सुनने से नहीं आएगी, आपको कलर्स के साथ तो खेलना ही पड़ेगा।